एक ऐसा मंदिर जहां भगवान की मूर्ति से आवाज आती है। दरअसल मैं बात कर रही हूँ आंध्र प्रदेश के मंगलागिरी में मौजूद नरसिम्हा स्वामी मंदिर की। इस मंदिर में नरसिंह स्वामी की मूर्ति को शंख से गुड़ का पानी पिलाया जाता है। जब ये पानी उनके मुंह में डाला जाता है तब उनके मुंह में से गरारे करने की आवाजें सुनाई देती हैं। और सबसे ज्यादा कमाल की बात तो ये है कि यहाँ गुड़ का पानी चढ़ाने के बावजूद भी यहाँ पर एक भी चींटियां दिखाई नहीं देती हैं। और जो पानी चढ़ाया जाता है वो नरसिंह स्वामी के मुंह से कुछ बाहर भी गिर जाता है, जिसे प्रसाद के रूप में आए हुए भक्तों में बांट दिया जाता है। अगर लाइफ में आपको कभी भी मौका मिले तो नरसिंह स्वामी के मंदिर में जरूर जाएं और इस वीडियो को एक लाइक करके कमेंट में जय श्री हरि जरूर लिखें।